क्या आपको पता है एक ऐसा भी पक्षी है जिसे पालने के लिए लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है और वो पक्षी है गुलाबी राजहंस। ये पक्षी जन्म से ही सफ़ेद और भूरे होते हैं, लेकिन विशेष काई और झींगे खाने से इनका रंग गुलाबी हो जाता है। इस राजहंस की कीमत $1500 यानी कि 1.3 लाख रुपयों से भी ज़्यादा होती है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि इसकी लाइसेंस बनवाने में इससे भी ज़्यादा खर्च होता है। क्या आपको यह बात पता थी? कमेंट में ज़रूर बताएं।